वेलकम टू माई कार, माई नेम इज़ कुणाल। आज हम आपके लिए लेके आए हैं ऐसा प्रोडक्ट सस्ते में और सबसे बढ़िया 7 सीटर में। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। 2013 अर्टिगा दिसंबर का मॉडल है, मतलब दिसंबर का रजिस्ट्रेशन है इसका, 2013 दिसंबर। और VXI में ये गाड़ी होने वाली है, फर्स्ट ओनर। और गाड़ी मात्र 40,000 किलोमीटर चली है। फर्स्ट ओनर, 40,000 गाड़ी चली हुई है। इसका छोटे से पैसे गाड़ी के होने वाले हैं 4,90,000 रुपये।